قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الرقى والتمائم والتبالى شرك. حضر نگرامی، جادو جنات کی حقیقت اور علاج کے تعلق سے بات چل رہی ہے. علاج کے سلسلے میں گزشتہ دروس میں ہم نے یہ معلوم کیے کہ سحر یعنی جادو کی اقسام میں سے ایک قسم ہے سحر تفریق، جدائی ڈالنے کے لیے سحر کرنا، جادو کرنا. اس کا علاج کیسے ہیں، علامتیں کیا ہیں، یہ ہم معلوم کیے. سحر کی ایک اور قسم ہے، اس کو کہا جاتا ہے سحر محبت. تفریق کا الٹا ہے، یعنی دو کے بیچ میں الفت اور محبت حد سے زیادہ پیدا کرنے کے لیے یا کسی کا دل جیتنے کے لیے، کسی کا فیور حاصل کرنے کے لیے اس پہ جادو کرنا. اور اس کا استعمال عام طور سے کوئی لڑکا کسی لڑکی کو حاصل کرنے کے لیے یا لڑکی کسی لڑکے کے حصول کے لیے، یا کبھی ایسا ہوتا کہ زمین جائیداد کی لڑائی پہ کسی کا حق چھین کے حق لینے کے لیے، یا فیصلہ اس کے حق میں ہو، فیصلہ کرنے والے پر جادو کرے تاکہ وہ اس کی طرف مائل ہو جائیں. کئی ایک چیزیں ہو سکتی ہے کہ صرف محبت کے لیے ہی نہیں بلکہ اپنا فیور حاصل کرنے کے لیے بھی یہ جادو کرتے ہیں. ابھی میں نے آپ کے سامنے جو حدیث پڑھی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الرقا یعنی غیر شرعی طریقے سے رقیہ کرنا، شرکیہ طریقے سے رقیہ کرنا، والتمائم تعویذ لٹکانا، وتی والا اور محبت پیدا کرنے کے لیے جادو کرنا، نبی نے فرمایا شرکن، یہ سب کے سب شرک ہے. تیوالا کے تعلق سے اہل علم نے یہ لکھا ہے، چنانچہ حافظ ابن عسیر نے اس کو النہایہ میں ذکر کیا کہ رسول اللہ اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اس لیے شرک قرار دیا ہے کیونکہ لوگوں کا عقیدہ ہوتا ہے کہ از خود مؤثر ہوتا ہے، یعنی یہی محبت پیدا کر سکتا ہے، یہی ہمارے فیور میں فیصلہ کروا سکتا ہے. تو اللہ پر بھروسہ توکل نہ ہو کے، اللہ اثر ڈالنے والا یہ عقیدہ نہ رکھ کے غیر اللہ میں عقیدہ ہوتا ہے، اسی لیے شرک ہے. ایک ضروری وضاحت اس میں معلوم ہونا ضروری ہے کہ حدیث سے مذکور جس دم کو شرک کہا گیا ہے، اس سے مراد غیر شرعی طریقے سے رقیہ کرنا، اور نہ شرعی اعتبار سے رقیہ کرنے میں کوئی حرج نہیں جس میں شرک نہ ہو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رقیہ پیش کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو یہ جو رقیہ ہے، لا بأس بالرقیہ بالرقا ما لم تکن شرکا، رقیہ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے جب تک وہ شرک نہ ہو، شرک یا رقیہ نہیں کرنا ہے. سحر محبت کی علامات کیا کیا ہیں، یعنی حد سے زیادہ محبت یا میاں بی بی میں بہت زیادہ کثرت جمع کا شوق، یا ایک دوسرے کو دیکھے بغیر چین نہ آئے، بے صبری سے انتظار ہو اور دیکھنے کے لیے شدید شوق ہو، کچھ بھی دوسرا کچھ خیال نہ رہے، صرف دلوں دماغ میں خیال میں یہی ہے کہ ملاقات ہو، کب ملاقات ہو، کب ان سے ملے، یا اس چیز کو پانے کے لیے شدید شوق ہو،
कि ये मेरा फैसला है, मुझे मिलना है, कब मिले कब मिले, शदीद शौक हो। और अंधाधुंध जिससे वो मोहब्बत कर रहा है या जिसको पाना चाहता उसके लिए वो अंधा हो जाए, कुछ भी करने तैयार हो जाए, अंधी तकलीद में मुब्तला हो जाए, उसको समझ में ना आए, सुझाए ना दे कि हक क्या है बातिल क्या है, कुछ समझ में ना आए। ये कुछ अलामतें हैं। अब उसके बाद इसका इलाज कैसे कर सकते हैं और इसके असबाब क्या क्या हैं, क्यों इस तरह से होते हैं। जैसे कि मैंने शुरू में अर्ज किया कि किसी चीज को पाने के लिए ऐसा किया जाता है, चाहे वो हलाल हो या हराम हो। एक चीज है सहर मोहब्बत जो जायज है, सहर मोहब्बत जो जायज है, जायज मोहब्बत का जादू, वो क्या है? अल्लाह तबरक ताला ने हर एक को कुछ ना कुछ खसूसियत अता फरमाया है और उसकी बात बाज लोगों पर जादू जैसे असर करती है या उसकी बात कोई अंधाधुन मानता है तो उसको चाहिए कि इस जादू का सही इस्तेमाल करें। जादू का मतलब जादू नहीं है, यानी कोई आपको बहुत चाहता है, आपकी बात सुनता है, आपके ताबेदारी करता है, आपको बहुत मानता है वो, तो आप इस चीज को सही रुख दो, गलत रुख मत दो, सही रुख दिया करो, उसको समझाया करो और बताओ कि देखो तुम मेरी बात सुनते हो तो ये काम करो। जैसे मियां बीबी आपस में बहुत उल्फत और मोहब्बत हैं तो चाहिए कि नबी ने फरमाया उल्फत और मोहब्बत के लिए कि सबसे बेहतरीन बीबी वो है, शौहर सो जाए तो उसको जगाएं, प्यार मोहब्बत से जगाएं, जाओ नमाज के लिए जाओ उठो। इसी तरह से बीवी से कुछ मसला हो जाए तो शौहर उसको प्यार मोहब्बत से समझाएं। तो ये जो जादू है यानी एक दूसरे के दिल जीतना हलाल तरीके से और हलाल मोहब्बत, बिल्कुल सही है। नबी ने फरमाया खवातीन को चाहिए कि बनाओ सिंगार करे शौहर के दिल जीतने के लिए, मर्द से कहा कि तुम बीवी के दिल जीतने के लिए कभी झूठ बोलना पड़े तो झूठ बोलो। तो इस तरह के आपस में ये सही मोहब्बत पैदा करने के लिए, सही चीजों के लिए इन चीजों का इस्तेमाल बहुत मुफीद है। और खास तौर से मैं खवातीन से एक बात की गुजारिश ही करता हूं कि अल्लाह तबरक ताला ने आपके आपके अंदर चंद चीजें ऐसी अता फरमाई है कि आप मर्दों को बहुत सारी चीजें मनवा लेती हो तो इसका आप सही इस्तेमाल करो। याद रखिए बेटा बाप के सामने आकर कुछ कहें तो बाप के दिल पे उतना असर नहीं पड़ता है, बेटी आकर रो रो कर कहें तो ज्यादा असर पड़ता है, क्योंकि अल्लाह ताला ने औरतों के अंदर वो सलाहियत दी है। और मर्द के आंखों से आंसू बहुत मुश्किल से निकलता है लेकिन औरतों के आंखों से आंसू बहुत आसानी के साथ निकल जाते हैं। इसीलिए ये औरतों के आंखों से आंसू निकले तो दूसरे लोग मुतासिर हो जाते हैं, तो आप इसका गलत इस्तेमाल मत करो, सही इस्तेमाल करो। आप रो रो के अपने भाई को रिक्वेस्ट करो, जाओ नमाज के लिए आओ नेक बनो, रो रो के अपने शौहर को रिक्वेस्ट करो, आप अपने दुनियावी चीजों को हासिल करने के लिए, फायदा हासिल करने के लिए कैसे रोते हैं और क्या क्या कोशिशें करते हैं, तो यही चीज आप क्या करो, इस तरह के जादू आप सही चीज में किया करो ताकि ये नेक बने और आपको भी उसका फायदा हासिल हो। सहर मोहब्बत का इलाज कैसे करना चाहिए? तो सबसे पहले जैसे कि मैंने इससे पहले बताया कि हर इलाज के लिए चाहे किसी भी तरह का जादू हो, सबसे पहले घर का माहौल दीनी बनाएं, घर से गैर शरई चीजों को दूर करें, गैर शरई चीजों को दूर करें। घर में गाना है, म्यूजिक है, दिन रात फिल्म बिनी हो रही है, फोटो हैं, कुत्ते हैं, घर में नफिल नमाजों का एहतमाम नहीं है, घर में जाते हुए दुआ सलाम का एहतमाम नहीं है, आते हुए दुआओं का एहतमाम नहीं है, तो इन चीजों को दूर करें। पहले घर का माहौल दीनी बनाएं, गैर शरी चीजों से परहेज गुरेज करें।
तो उसके बाद मरीज पर कुरानी वायतें जो सैर तफरीक के लिए हैं उनको खसूसियत के साथ इस्तेमाल करते रहें, खसूसियत के साथ इस्तेमाल करें, पढ़ें, पढ़ के दम करते रहें। और खसूसी तौर पर सूरह यूनुस की आयत नंबर 80:1-2, सूरतुल आराफ की आयत नंबर 117-122 तक, सूरह ताहा की आयत नंबर 69 और आयतुल कुर्सी, इनको मुसलसल पढ़ते रहें, मुसलसल पढ़ें। और दीगर जो आयतें हैं उनको पढ़ा करें, जो मासूर दुआएं हैं उनको पढ़ा करें, पढ़ के दम करते रहें, दम करते रहें। और पानी पे दम करके मुख्तलिफ चीज़ों पे, जैसे जिनका तस्करा हुआ है, जैसे अजवा खजूर हो या उसकी दवाई जो है, दवाई जो इस्तेमाल कर रहे हैं दवाई पे दम करें, पानी पे दम करें, जैतून के तेल पे दम करें, दम करने के बाद उन चीज़ों का इस्तेमाल किया करें। सहर के अकसाम में से एक किस्म है सहर तखय्युल, यानी अवहाम, ख्यालात, खुराफात दिमाग में आना, कोई चीज सामने नजर आना, वहां जाकर देखो तो कुछ नहीं है, पीछे से कुछ साये की तरह कोई आ रहा जा, पलट कर देखो कुछ नहीं है, ख्याल में लग रहा कैसा है, ख्याल सहरे तखय्युल है, ये ख्याल में लग रहा कैसा है ऐसा है। ये असल में कब होता है, जब जादू किया जाता है तो जादूगर जिनको भेजता है ये मोमिन है तो क्या करता, दूर से उसको परेशान करता है, दूर से, कभी साये की शक्ल में, कभी कोई आवाज कहीं से आई, कहीं कोई शक्ल दिखी फिर अचानक गायब हो गई, इस तरह की चीजों से वो परेशान करता है। ये सहरे तखय्युल इसको कहा जाता, सहरे तखय्युल यानी कोई चीज जो हरकत नहीं कर सकती है लेकिन ऐसा लग रहा कि हरकत कर रही है, या टेबल है, चेयर है, लग रहा कि हिल रही है, तो ये तखय्युल ख्याल में ऐसा लगता है। जैसे कि मूसा अलैहि सलाम के सामने जादूगरों ने जब लाठी डाला तो उनको ऐसे ही लगा कि देखो फैदा हिबालुहुम व असिग्युहुम युखय्यलु इलैही मिन सहरिहिम अन्नहा तसअ, कि उनके ये लाठियां, इनकी रस्सियां जो फेंके थे, ऐसा ख्याल में लग रहा था, लाठी हरकत नहीं करती है, रस्सी हिलती नहीं है, लेकिन वो हिल रही थी, युखय्यलु ख्याल में ऐसा लगा इलैही सहर मिन सहरिहिम अन्नहा तसअ, कि ये हरकत कर रहे हैं। सहर तफरीक, सहर तखय्युल के लिए भी सबसे पहले हमें घर का माहौल दीनी बनाना चाहिए और जो आयतें हैं उनको पढ़ना चाहिए, पढ़ने के साथ साथ सहर तखय्युल के तोड़, जादू का तोड़ के जैसे ही है दुआ अस्कार की पाबंदी किया करें, मुसलसल खास तौर से नमाज की पाबंदी, सुबह शाम की अस्कार की पाबंदी हो, और सबसे पहले दिल में हिम्मत रखें सहर तखय्युल के लिए, वसवसा छोड़ें, वसवसा छोड़ें और शक शुबे को छोड़ें, अगर आपको लगा भी तो करो कुछ नहीं हुआ है, एकदम केयरलेस हो जाओ, हिम्मत रखो और दुआ अस्कार की पाबंदी किया करो, कुरान की तिलावत मुसलसल हो, सूरह बकारा की कसरत से तिलावत करें। और एक याद बात याद रखिए, एक आजमुदा नुस्खा यह है सूरह बकारा 3 दिन मुसलसल मुकम्मल सूरह पढ़ना, मुकम्मल सूरह बकारा 3 दिन मुसलसल पढ़ें, उस घर में शैतान आएगा ही नहीं है, और बड़े से बड़े जादू का जिनका इलाज हो जाएगा। आप 3 दिन मुसलसल कंप्लीट सूरह बकरा पढ़ें और पढ़ने के बाद अपने ऊपर दम करें, पानी पे दम करके इस्तेमाल करें, देखिए इंशाल्लाह ये आजमुदा नुस्खा है, बड़े बड़े जादू और जिन का इलाज इससे हुआ है। तो जादू और जिन्नात के खासतौर से जादू की तकसीम में से आज हमने 2 के बारे में मालूम किए हैं, बाकी चीज़ें इंशाल्लाह आगे मालूम करेंगे। दुआ रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबारक तआला हमें और आपको जादू जिन्नात के असरात से महफूज रखें, आमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा हमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुक व अतूबु इलैक, सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम।